अविराम धूप में एक किसान धरती से जूझता है। पसीने की हर बूंद उसकी मेहनत का प्रमाण है। ऊंची शाखाओं में एक शरारती बंदर नीचे के दृश्य को देखता है। उसकी आंखें चालाकी से चमक रही हैं। किसान बैठ जाता है, रोटी का एक टुकड़ा निकालता है। बिजली की गति से बंदर उतरता है। फर और शरारत का धुंधलापन। किसान चिल्लाता है, यह बंदर मुझे चैन से खाने नहीं देगा। बंदर ने चुराई हुई रोटी को पकड़ा हुआ है। उसकी आंखों में जीत की चमक है। विशाल खेत में एक किसान विचार करता है। उसका चेहरा एक योजना से अंकित है, क्योंकि वह एक विनम्र पेशकश करता है। किसान के होठों से एक हल्की सी हंसी फूटती है, क्योंकि वह धैर्य और लगन के गुणों पर विचार करता है। कड़ी मेहनत और धैर्य ही समस्याओं का एकमात्र समाधान है। गंध से आकर्षित एक बंदर सावधानी से रोटी को देखता है। बंदर रोटी झपट लेता है। उसकी जिज्ञासा जागृत होती है, इससे पहले कि वह एक और भी बड़ा खजाना खोज ले। भूख मिटने के बाद बंदर अपने इनाम को छोड़ देता है, जिससे किसान की धैर्यपूर्ण योजना पूरी हो जाती है। शाम की हल्की धूप में खेत चमकता है। किसान और बंदर शांत समझ के साथ एक साथ बैठे हैं। किसान बंदर को मूंगफली का एक मुट्ठी भर देता है, शांति और नए दोस्ती का इशारा। किसान ने कहा, आज से हम दोस्त हैं। उसकी आवाज में गर्मजोशी थी। बंदर खुशी से चीखता है। एक आनंदमय ध्वनि शांत क्षेत्र में गूंजती है।